बॉस कंपनी की ये मशीन है और ये राउंड शेप वॉशिंग मशीन विद बिल्ट इन स्किन है। इसकी जो स्पेसिफिकेशंस है उसमें बिग कैपेसिटी है, मल्टी वॉश सेटिंग है, इसके अलावा ड्यूरेबल ग्रिप नॉब है, ओवरलोड प्रोटेक्शन है, इसके बाद पावरफुल पल्सेशन है, बज़र है, ए ग्रेड प्लास्टिक बॉडी है और ये रस्ट प्रूफ है। तो इसकी डिटेल जो वीडियो है वो मेरे चैनल पे आपको लॉन्ग वीडियोस में मिल जाएगी और आई होप आपको मेरी ये छोटा सा इसका जो रिव्यू है शॉर्ट में वो अच्छा लगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि इस तरह की जितनी भी लेटेस्ट एक्सेसरीज़ और प्रोडक्ट्स हैं उनसे रिलेटेड वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। और इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। अगर आप लोग भी इंटरेस्टेड हैं बाय करने में तो बेफिक्र होकर बाय करें।